तो भाई अभी हम यहाँ रुके थे पेट्रोल पंप पे और अभी मैं चलाने वाला हूँ ये R15 V4। इसको मैं कम्प्लीटली दिखाऊंगा एक वीडियो में। अभी के लिए इसका साउंड सुनो, क्योंकि भाई इसमें लग रहा है देखो लियोविंस फुल सिस्टम एग्जॉस्ट और इसके क्लिप ऑन काफ़ी ज़्यादा डाउन कर रखा है। कितनी हल्की है यार R15 V4। नया वाला मीटर इसमें लेंगे भाई हम किक शिफ्टर का मज़ा। इससे ट्रैक्शन कंट्रोल भी है। काफ़ी सारी बाइक हो गई, 11 बाइक है टोटल। हाँ भारी हो गया, ध्यान चलाना, ध्यान से चलाना। लो भाई किक शिफ्टर साउंड सुनना। मज़ा आ रहा है बिना क्लच के शिफ्ट करने में। आप पता ना साउंड कैसे आ रही है। काफ़ी टूटा रोड है वैसे तो। ये रही अपनी NS भाई। काफ़ी सॉफ्ट है इसकी यूएसडी वैसे। अभी अपन अपनी NS चला का है ना। भाई काफ़ी एग्रेसिव हो रखी है इसमें तो। धुलते हैं भाई अपने सब कुछ लॉन्ग राइड पे। तो ये देख रहे हो सस्पेंशन कितने बाहर आ रखे हैं इसके। और बहुत बढ़िया तरीके से इसको बिल्ड कर रखा है। हम लोगों को सेपरेट वीडियो में दिखाऊँ क्या क्या मोड करा रखे हैं इसमें। आपको बढ़िया लग रही होगी ओवरऑल दिखने में ये बाइक। भाई ये है 1 साल हुआ है इसको बस। V4 M है ये। MotoGP एडिशन है जो आया, सॉरी MotoGP एडिशन अब आया है। भाई वीडियो खराब कर दी यार। भाई पटाखे फोड़ रही है भाई। बेसी भी है ये वाला एग्जॉस्ट लियोविंस का। GP कोर्सा नाम है। मतलब ऑब्वियसली रेप्लिका है बट इट्स ए गुड क्वालिटी रेप्लिका। क्या हुआ? ओहो मतलब लकड़ियाँ फेंक रहे हैं। गाड़ी के सामने पड़ी है। गाड़ी के सामने नहीं है, बच गया। चलो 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 चलो।
पड़ी थी हल्की सी शायद लकड़ी साइड में। इज ही ट्राइंग टू डू व्हीली? भाई बंदे ने आराम से चलो यार। आई मीन ये विंग्स देख रहे हो, इनसे कितनी ह्यूज लग रही है भाई बाइक। ये देखो 5 किलो का डाउन फोर्स क्रिएट हो रहा है। बट जस्ट किडिंग गाइस। इसमें फुल सिस्टम लग रहा है, मतलब बैंड पाइप चेंज है पूरा, हाइडर से लेके पीछे तक, सिलिकॉन तक। थोड़ा विलेज टाइप एरिया आ जाता है। अब एक बढ़िया सी लेक दिखाऊंगा अगर हो सका तो, सिलीसेड लेक। तू बता, यहीं बैठ जाते हैं। जगह आ गई चाय पीने वाली, धूप हो रही है सब यहाँ का। एक फिल्टर डलवा लगा था।